इंसान मरने के बाद रिश्तेदार बहस करते हैं कि आज हमारी तरफ से भोजन है, लेकिन जब वह बीमार होते हैं तो कोई नहीं कहता कि आज हमारे तरफ से इलाज करेंगे, आज हम अपने तरफ से इलाज करेंगे। अरे साहब, जिंदा ही व्यक्ति का मदद करें, मरने के बाद वे क्या जान रहा है कि हमें कौन सेवा कर रहा है, कौन नहीं, कौन गड्ढे में फेंक रहा है, कौन नाले में फेंक रहा है। जीते जी जिसका भी मदद करना है, जीते जी मदद करें। मरने के बाद कोई नहीं देखता कि हमारा क्या कौन सेवा कर रहा, कौन नहीं कर रहा है।